नॉर्मल मोमोज तो आप लोगों ने बहुत खाए होंगे, लेकिन आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ पॉपकॉर्न मोमोज, जो कि मिलते हैं GK1 एन ब्लॉक मार्केट में। और लोग इनके टेस्ट के इतने दीवाने हैं कि इनकी दुकान लगने से पहले ही यहाँ पे भीड़ जमा हो जाती है। और इनके पास 3 तरीके के मोमोज मिलते हैं, वेज, पनीर और चिकन। हिंदुस्तान की शायद ये पहली दुकान है जो ये पॉपकॉर्न मोमोज खिलाते हैं। इन्हें एक दिन के मोमोज बनाने के लिए कम से कम 10 घंटे लगते हैं और वहीं बेचने के लिए इन्हें कम से कम 2 से 3 घंटे लगते हैं। और इनका काम शुरू हो जाता है शाम 5:30 बजे से।